अंकल जी, ये आप क्या कर रहे हो? ये मैं अर्जुन के पेट की छाल उतार रहा हूँ भाई। छाल उतार रहे हो? इसकी छाल उतार रहे हो? अर्जुन का पेड़ है ये, तो इसकी छाल किस चीज़ में काम आती है? ये इसकी जो है ना कांटा बना करके पीते हैं, सर्दी लग रही हो, जुकाम लग रहा हो तो एक गिलास पानी में चौथा हिस्सा है ये, इसे पी लो। अगर छाती में दर्द है तो उससे पी लो। बुखार में भी काम करता है ये। और सबसे बढ़िया बात ये हार्ट के लिए ठीक है, जो कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से रोकता है ये। कोलेस्ट्रॉल बढ़ने से रोकता है। और किसी बीमारी में भी ये काम आता है इसका कांटा? बीमारी का मुझे पता नहीं, लेकिन कहते बुखार हो तो इसमें कांटा बना के दिया जा सकता है। और कुछ भी जानते हैं इसके बारे में आप? बस इतना ही है।